नमस्कार। अगर किसी को खांसी के साथ बहुत ज़्यादा बलगम या कफ की समस्या हो रही है या बहुत ज़्यादा कफ या बलगम आ रहा है, तो इस समस्या को दूर करने में ब्रोंकोम टैबलेट बहुत ही फ़ायदेमंद है। ब्रोंकोम टैबलेट फेफड़ों और गले में जमे हुए कफ को ढीला करके पूरा बाहर निकाल देगी और बलगम वाली खांसी में तुरंत आराम देगी। ब्रोंकोम टैबलेट गले और फेफड़े को आराम प्रदान करने में बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये बार-बार खांसी की समस्या को दूर करती है। बलगम वाली खांसी की समस्या को दूर करने में रामबाण आयुर्वेदिक औषधि है। इसके अलावा सर्दी, जुकाम, एलर्जी, अस्थमा, नज़ला, बार-बार छींकें आना या शरीर में बुखार जैसी हरारत रहना, तो इन सभी समस्याओं में लाभ प्रदान करेगी। ये आप एक से 2 गोली सुबह-शाम खाना खाने के बाद चूस भी सकते हो या पानी के साथ में ले सकते हो। इसके बहुत ही शानदार और बढ़िया रिज़ल्ट हैं। धन्यवाद।